देखें जी सफ़ीर भाई को दाना लगा है, ये देखिए। ये हमारे कामरान भाई को चालू है। क्या लगा है लोग को पठा लगा है कामरान भाई। जनाब आपकी होगी रील, और ये रील मजीद भाई आप ये अपने आप जनाब इन्होंने किया है, ये रील इनाम इस पे थोड़ा है, ठीक है। आइंदा भी अच्छे की कोशिश करें, इंशाल्लाह हम भी अच्छा करेंगे। उठो जी जाओ ना जी अल्लाह ने बंदे ओदे नाल भाई इमरान नाल लीवरा गल करें इसने ये आदि बात इकट्ठे जीते ना तालियां हो जाएगी इसकी माशाल्लाह जी। बहुत अच्छी, मुझे सबसे ज्यादा ये काम पसंद है कि इन्होंने अपनी मर्जी से मुझे बोला है कि आप ये ले जी, जो छोड़ना है आप छोड़ दें, तो मैंने वो 3 प्रॉब्लम छोड़ दी है। चलें हाँ जी, आप रह गई है बाकी 2 रीलें। एक तेरिया नाम दे छोड़ दे अगर मैं लद्दी तीसरा नाम है जी सफीद अहमद, 24 पीस इन्होंने। सफीर शिकारी सफीद, और ये देखिए जी ये सफीर का भाई सफीद आ गया, कमरान उस्मान उनके पार्टनर आ जाइए सामने आ गए। अच्छा ये रीलें जो है देंगे बुलाते बाबा जरूर आप आ जाइए और मेहरबानी। चाचा अमरेज आ जाए आप जरा ये जनाब अपने हाथों से आपके लिए बच्ची तालियां हो जाए। बहुत अच्छी बात, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब 2 रीलें रह गई हैं, उनकी और निया कुरंदाजी और सब देखें हम इसकी एक उठानी है, देखना पापा का नाम निकला है। ज़हीर भाई जेलम आज शादी बुलाओ। खबर आप ही आ जाए, खावर करी खबर आ जाओ उधर गया। पैसे हैं तालियां हो जाएगी।
ठीक है जी, वो जा सकते हैं। उस्ताद जी और गरारी को नहीं बेची? एक बात आपको कुरानदाजी को नहीं पहले बड़ी ठीक है क्या हो गया? ठीक है एक बात आपको और बता दूं कि ये दो बंदों की टीम थी। एक मिनट अपना नाम लिख लो। एक बात क्लियर करना जरूरी है जी। दो बंदों की टीम थी जो हमने बनाई थी। कुछ टीमें जो वो मर्जी से थी, कुछ टीमें थी जो हमने बनाई थी। तो मैं आपको क्लियर करता चलूँ कि अभी ये इनाम एक है। तो मेरा ख्याल है कि आप बेहतर समझते हैं कि आपको किस तरह वो करना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि इसमें कुछ ऐसी कोई बात नहीं, हम खुद कर लेंगे। ये वैसे मैंने बात की है एक सर से। लास्ट पर्ची निकालें। लास्ट पर्ची निकालें। उधर आ जाओ फिर केक उठाओ। जाओ एक उन्होंने मेरा नाम चुक लिया। ना जाना मैं था। बिलाल बिलाल भाई रावलपिंडी से। बिलाल भाई और इदनान भाई आ जाएंगे। साजिद आ जा। जी यार, ये मेरे पार्टनर है, मुझे फोटो नहीं चाहिए। नाल नाल आ आ जा। जी पर्चियां ला खत्म हुई इस डब्बे च पर्ची खत्म। आ तो इसे गरारी भाई बाकी क्या पढ़ियां बाकी पर्चियां तू रखेगी। नहीं वो साफ आफत जी हेलो फंक्शन लगे हैं सवेर। चल चल बस 5 रुपये पूरी केड़ी और चाय दी 3 दानियां यहाँ पे ही है। कुछ भी दे दे अपनी कुछ तोहफे मैंने और रफीक भाई ने उस्ताद जी के लिए सिफारिश कराए करा दी पोस्टर मैन नहीं 50-13 की रेट माशाल्लाह। और ये उस्ताद जी के पास बड़ी बड़ी एक्सपेंसिव महंगी रीलें हैं, लेकिन ये रील मैं कहता हूँ कि सबसे ऊपर है। ठीक है, और ये उस्ताद जी को बहुत पसंद है। साथ में ये कैब में दुबई से लेके मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पसंद होगा। ये चेक करें के ना दे अपने आप काटन नहीं है कले इसके बाद जनाब ये एक छोटा सा दिल साइकिल ठीक है वापस ले लें। आप जो है ना इंतजामिया उनकी बारी है। उस्ताद जी खुद अपने हाथों से उनको मेडल पहनाएंगे। उसमें इब्राहिम आयो इब्राहिम किधर गए ओए? एक मिनट सवेरा ऐसा करें, पहले एक काम करते हैं। कुछ दोस्त हैं जो कह रहे हैं कि आप हमें भी दावत दें। शाह साहब है मेरे ख्याल में, और कौन है? हाँ, जो आना चाहता है वो एक एक करके आ जाए। कुछ तो वगैरह लेके हम मली सिंगाड़े पे था और वो एक ही पीस लगा मेरे ख्याल में 1 kg प्लस 1 और वो इसको लगाया था नहीं। इनको जो है ना आप पेश करेंगे अपने हाथों से। जवाल भाई अंकल आप ही हैं इसमें एक अच्छा इनाम था। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। और इस इनामात में
जो दूसरा इनाम और तीसरा इनाम हमने दिया है, इसमें भी हमारे भाई जो स्पॉन्सर आपको पता है वो सदीक और मौसर ख्वाजा, ठीक है, इनमें इनके स्पॉन्सर थे। अब आगे एक मैं ऐलान करता हूँ इनाम के लिए, ठीक है। वो बेसिकली मैं सामान ज़्यादा होने की वजह से साथ नहीं ला सका। जैन भाई की तरफ से 2 फोल्डिंग चेयर हैं, ठीक है, बहुत ही आउट क्लास की फोल्डिंग चेयर हैं। जैन भाई की तरफ से वो स्पॉन्सर थी इंतज़ामिया के लिए, और वो मैं अपने हिसाब से इनके वो मैंने देनी थी कि मैं जिसको चाहे दूँ। जैन भाई ने मेरे हवाले कर दी थी, उन्होंने कहा कि आप जिसको चाहे दे सकते हैं, ये मैंने आपको दे दिए हैं, अब ये आप इधर में उनका बड़ा फन है। तो वो मैंने फ़ैसला किया है कि इस इवेंट के हवाले से जिन्होंने एफर्ट किया है, जो ज़्यादा अपना जो है ना उन्होंने अदा किया है, वो एक है साजिद, मेरे सीनियर एंगलर साजिद। अभी वो पहुंची नहीं यहाँ पे, वरना वो अच्छी चेयर थी, मैं कहता हूँ मज़ा आ जाता। लेकिन जैन भाई की तरफ से होगी है, और मैंने भी जनाब साजिद भाई को दे दिया 1 महीने तक, जब पहुँचेगी ये वसूल कर लेंगे। और दूसरी चेयर जो है वो मैं देना चाहूँगा शबीर को, ठीक है। शबीर जो है ये आपको पता है कि हमारे आज के बाद इनके पक्के सेक्रेटरी रहेंगे, ये हमारे स्टेज सेक्रेटरी हमारे, ठीक है। इन्होंने अच्छा यानी कि आज पता चला हमें कि बाकी स्टेज सेक्रेटरी बन सकते हैं, तो अल्लाह पाक खैर करे। अब आगे हैं जी, वो पर्ची निकाल दी थी बस, ठीक है। अच्छा जी, अब हमने रखे हैं 5 इनाम। अभी हमने रखे हैं 5 इनाम। 5 इनाम आपको हम बताते चलें। इसमें 3 है, जरा जी लेके आओ जी, वो जो नंगी है वो लेके आओ। इसमें ये रील है, ठीक है, ठीक है। इसमें ये रील है और साथ में एक स्पूल फ्री है। ये रील के साथ एक स्पूल फ्री। अच्छा, ये रील जो है ये स्पिनिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त रील है, और ये 5 रीलें हैं जिनमें 3 रीलें इस इनाम पे थी कि जो बंदा छोटे साइज़ की मछली ज़्यादा पकड़ेगा और फिर रिलीज़ करेगा, ठीक है। और उसका पहला इनाम होगा, फिर दूसरा और फिर तीसरा। साजिद भाई कहाँ हैं? आप बताएंगे कि सबसे ज़्यादा मछली किसने छोड़ी? ये पहला इनाम है जी, जो सबसे ज़्यादा छोड़ने वाले कहार खान जी 22 पीस इन्होंने रिलीज़ किए हैं। 22 पीस आ जाओ जी, आ जाओ। ताली हो जाए। सही है बड़ा तालियां मारो ना यार। मुबारक है। टीम हमारी एक है, लेकिन खुशी खुशी होती है। ये 8,000 रुपया और एक बड़ी ट्रॉफी, ये पहला इनाम था। और ये स्पॉन्सर अदरीस ख्वाजा की तरफ से, और आगे जनाब तरफ से पहले 3 नंबर का है, दूसरे नंबर का पहले दूसरा इनाम कुरानदाजी होगी। दूसरे जो है ना वो 1 kg से प्लस किसी को नहीं लगा शायद, इसलिए दूसरा जो है ना कुरानदाजी होगी। और तीसरा इनाम जो होगा खिड़की वाली मछली है, दूसरे इनाम जब कुरानदाजी होगी। दूसरा नाम का जब दाना नहीं लगा कि बन के प्लस था, तो इसकी कुरानदाजी पर्ची हमने डाली हुई है। एक पर्ची इब्राहिम खान का ये साहबजादा, इसने पर्ची उठाई। वसीम भाई, वसीम भाई पॉइंट नंबर 15 रामा कोट। आप भी आ जाइए। ये जी कुरानदाजी के जरिए इनका इनाम निकला। सरदार जी आप आए। और साथ में इमरान भाई आप आए इनको।
ये जनाब दूसरा है वार को सिंह भाई इसका मलिक